मगन मन मस्त मगन बस तेरा नाम दोहराए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन बस तेरा नाम दोहराए, चाहे भी तो भूल न पाए। जहाँ चाय वहाँ सुकून। कहा जाता है चाय के साथ एक दोस्त का होना भी जरूरी है, पर यहाँ मुझे जरूरत कुछ सॉल्टी स्पाइसी एंड क्रिस्पी स्नैक्स की। शाम की चाय के साथ मेरा तो ये फेवरेट स्नैक्स है। आपका फेवरेट स्नैक्स क्या है, जल्दी से कमेंट करिए। ये हेल्दी स्नैक आपकी वेट लॉस जर्नी में भी काफी काम आने वाला है। ये इजी रेसिपी जाने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।